टॉपिक ऑफ द टाउन आजकल यही है बिजली के बिल हो शरबा बिल बिजली के बिल आसमान से बातें करते हुए बिजली के बिल जो हैं ये आज कल ये टॉपिक है हर जगह हर गली मोहल्ले में यही टॉपिक जो है वो जेर बहस है इससे पहले मैंने पिछले माह जो है वीडियो बनाई थी उसमें बताया था कि किस तरह आप जो है वो अपने बिल से फ्यूल एडजस्टमेंट प्राइस को जो है वो कट करवा सकते हैं मुतल वापटा के दफ्तर में जा कर तो वो मैंने भी करवाया था लेकिन बदकिसमती से इस माह के जो बिल आए हैं उसमें वो लग के आ गया दोबारा तो इसमें बहुत ज़्यादा जो है वो टैक्सेस हैं मैसूल बिजली है, है। इसमें टेलीविजन फीस है इसमें जनरल सेज़ टैक्स है इसमें एफ सी सरचार्ज है और इसमें फ्यूल एडजस्टमेंट जो है वो एफ़ पी ए जो है वो भी लगा हुआ है तकरीबन वो चार सौ नौ रुपया एक लगा है और तकरीबन जो है वो पच्चीस छब्बीस सौ रुपया जो है वो ए, दूसरी जगह है और जब ये तमाम टैक्सेस जो हैं वो ख़त्म हो गए और इनको समझ नहीं आई कि हम जो है वो अब क्या टैक्स लगाएं तो इन्होंने जो है वो मज़ीद टैक्स जो है वो लगा दिया मज़ीद टैक्स के नाम से तो मैं समझता हूँ कि पंजाब में रंजीत सिंह ने जो है वो अवाम पर इतना लम नहीं किया जितना ये जो है वो जाती उम्र एंड कंपनी जो है वो पाकिस्तान के पंजाब के ग़रीब अवाम पर जो है वो म और सितम के पहाड़ जो है वो रहे हैं तो यकीन करें अवाम आ, कहते हुए वो मैं अक्सर सुनता हूँ अवाम को कि इनका जो है वो दोबारा अब हुकूमत में आना जो है ये तकरीबन नामुमकिन है ये उल्टे भी लटक जाएँ तो अवाम इनको वोट नहीं देने के उसकी वजह यह है कि इन्होंने मतलब अवाम का गला ही दबा दिया है वो मुफ्ता मुफ्त इस्तेमाल इस्तमा, जो है वो मुफ्त बार किस्म का बंदा मुफ्ता वो तकरीबन हर रोज़ एक नया अवाम पर जो है वो मुफ्त लगा देता है और नया टैक्स आम पर लगा देता है और कहता है कि जी हम बड़ा जो पाकिस्तान की इकानोमी को बड़ा सहारा दे रहे हैं बड़े ये अरस्तूँ हैं पाकिस्तान की इकानोमी के अवाम यकीन करें अब मैं कहते हुए सुनता हूँ कि इन से इमरान खान अच्छा था ये आवाम के अल्फाज हैं मैं आप तक ये मुंतकिल कर रहा हूँ कि कम अज़ कम वो जो है वो बिजली में कोई रत और वैसे भी जो है वो हालात जो है वो इस कदर जो है वो गंभीर नहीं थे जितने के इस दौरे हुकूमत में हो चुके हैं तो जो पिछले माह हातमताई की कबर पे लात मारते हुए इन्होंने जो है वो फ्यूल एडजस्टमेंट जो है ख़त्म किया था कि जी ए, तो वो इस माह वो बिल में लग के दुआ है, वो दोबारा आ चुके हैं ये पाँच सौ छियालीस का बिल है और सर आज ये बिल आया है और कल इसकी जो है वो लास्ट डेट है तो गरीब आदमी जो है वो बिल कहाँ से जमा करवाए वो क्लासरा साहब की मैं फेसबुक पे वो देख रहा था कि अवाम जो है वो घर के जो उनकी सेविंग कुछ जो जेवरात है वो बेच बेच के जो है वो बिजली के बिल अदा कर रहे हैं तो पिछले इस माह तो कर लिए तो अगले माह आवाम क्या करेगी क्योंकि ये पिछले माह जो है वो तकरीबन सर सितंबर में जो है ये छः सौ यूनिट का बिल था जो कि पिछले साल सितंबर में वो सोलह हज़ार रुपया बिल था तो इस साल सितंबर में उससे कम यूनिट्स का बिल जो है वो तकरीबन उनतीस हज़ार सात सौ बारह रुपये का बिल है तो एक साल में इतना इजाफा और सत्ताईस रुपये जो है वो पर यूनिट ये हमें एक कॉस्ट कर रहा है और कॉस्ट करने के बाद भी जो है उस पर इजाफे टैक्सेस जो है तकरीबन बिजली के जो कॉस्ट है वो मौजूदा बिल बीमा बिजली की जो तो कॉस्ट है वो तकरीबा तो अठतीस सौ सत्तर रुपये है तो इजाफी जो है वो टैक्सेस लगा लगा के तो इन्होंने आवाम का जो है वो जीना मुहाल कर दिया है और आवाम सरापाई एहत है अदालतें किसी भी माशरे में अदालतें और मीडिया जो है वो एक वॉच डॉग की हैसीयत रखते हैं लेकिन हमारे यहाँ क्या किया जाए शायद जजेस जो है वो इसी मुआरे में नहीं रहते या उनको बिजली के बिल नहीं देने पड़ते या मीडिया वाले जो है वो इसी मुशरे में नहीं रहते उनको बिजली के बिल नहीं देने पड़ते हाई कोर्ट का फ़ैसला है कि अवाम जो है फ्यूल एडजस्टमेंट के बगैर बिल जो पे करे लेकिन इसके बावजूद ये गुंडागर्दी और जबर से जो है ये आवाम से बिल वसूल कर रहे हैं और उसमें यही जगह टैक्स जो है ये लगा हुआ है तकरीबन इसमें नौ दस हज़ार रुपया जो है ये फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में ये अवाम की जेबों से निकार रहे हैं और अदालतें जो हैं वो शायद सिर्फ मुलजमान को मुजरमान को रिलीफ देने के लिए हैं। अदालतें जो हैं वो इंसानी बेसिक इंसानी हकूक़ की जो है वो मुहाफ़ होती हैं और हाईकोर्ट का मैं एक वकील साहब को ही कह रहा था कि जनाब बड़ा बिल आ गया है तो क्या हाईकोर्ट का फैसला नहीं है कि फ्यूल एडजस्टमेंट के बग़ैर बिल पे किया जाए उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि फ्यूल एडजस्टमेंट के बग़ैर बिल जो है वो पे किए जाएँ तो लेकिन इसमें जो है वो इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही तो मैंने कहा यार किसी इतने वकील हैं पाकिस्तान में किसी एक वकील को जो है वो जा के दरवाज़ा अदालत का दरवाज़ा दरवाज़ा खटखटाना चाहिए कि जनाब आपके हुक्म पे अमल दरामद नहीं हो रहा वहाँ पे जो है वो म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं आपको चाहिए कि इन पर जो है वो तोहनी अदालत लगा के इन को जो है वो घर भेजे कि जाओ यार अगर नहीं तुम आवाम का जो है वो नहीं सोच सकते अवाम को रिलीफ नहीं दे सकते तो कुर्सी के साथ क्यों चिपके हुए ये कुर्सी है तुम्हारा जनाजा तो नहीं है जान छोड़ो जाओ जाके जो तुमने इतना पैसा और इतना माल बनाया जाके उसको इंजॉय करो इंग्लैंड में महलात में जा करो तो इस किसी और को जो है वो मौका दो जो इसी सरज़मीन का फर्जान दो इसी जगह इसी इसी मट्टी के जो है वो ए, लोग होंशअल्ला जो है वो पाकिस्तान को कहीं से कहीं ले जाएंगे लेकिन ये तुम्हारे बस की बात नहीं है ये बहुत बड़ा जुल्म है और इस पराम को भी आवाज़ उठानी चाहिए वकला को जो है वो स्पेशली वकला को अपना किरदार अदा करना चाहिए और एक जाके पटिशन डालें जनाब तो इन्हें अदालत की कंटेम्प्ट कोर्ट की और अदालत इनको बुलाए कि तुम किस किन चक्रों में जो है वो अदालतों के अहकाम के बावजूद ए, फ्यूल एडजस्टमेंट के साथ जो है वो बिल वसूल कर रहे और पिछले माह जो फ्यूल एडजस्टमेंट निकाला था बिल में वो इस माह जो है दोबारा डाल के भेज दिया है अपनी अयाशियों के पैसे तुम जो है वाम की जेबों से निकाल रहे हो खुदा का खौफ करो मरना नहीं है